हेलो फ्रेंड्स, मैं गीतिका दिल्ली टॉकीज़ में आपका स्वागत करती हूँ। बदलते मौसम की वजह से मोस्टली लोग फीवर से पीड़ित हैं और कफ एंड कोल्ड तो कॉमन है। बुखार तो ठीक हो जाता है बट कफ एंड कोल्ड कई बार लॉन्ग टाइम तक नहीं जाता। उसके लिए आप ये देसी इलाज यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको कफ वाली खांसी है तो आपको 1 चम्मच अदरक का रस और 1 चम्मच हनी यानी शहद लेकर दोनों को मिलाकर थोड़ा गर्म करना है और हल्का गरम गरम पी लेना है। आपको 3 दिन में ही कफ वाली खांसी में आराम मिलेगा और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। सूखी खांसी का इलाज। सूखी खांसी का इलाज। और अगर आपको सूखी खांसी है तो ये खांसी और भी ज़्यादा परेशान करती है और कई बार तो ये लॉन्ग टाइम तक ठीक भी नहीं होती। इसके लिए आपको रेजिन्स यानी मनक्का लेनी है। 4-5 मनक्का के बीज निकालकर उसमें खूब कला भर लें। खूब कला जनरल स्टोर्स पर मिल जाती है। एक मनक्का में 2-3 चुटकी आराम से आ जाएगी। एक मनक्का में 2-3 चुटकी खूब कला भर के और फिर उसे तवे पर कुछ देर सेक कर खा लें। सूखी खांसी में बिल्कुल आराम आ जाएगा। मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो कोई कन्फ्यूज़न होती है तो कमेंट्स में जाकर मुझसे पूछिएगा। खांसी के लिए ये इलाज बहुत ही अच्छे हैं और आजमाए हुए हैं। आप इन्हें ज़रूर कर Thanks for watching our video.